तब अंकल भाई भाई भड़को मत भाई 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 सुनो तो सही भाई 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 वो गलत नहीं है वो म्यूजिक है ओ भाई ये देखो ये म्यूजिक है और कुछ नहीं मैं प्रैंक वीडियो बनाता हूँ तो वीडियो बना रहा सॉरी हाँ ब्रो हाँ सॉरी हाँ प्रैंक है आपको असली लगा क्या क्या हुआ भाई क्या यार क्या कर रहे हो तुम इधर हाँ उधर जाके करो ना अरे गैस हो गया क्या करूँ पकड़ के थोड़ी रख सकता है मैं खा रहा हूँ यार पी रहा हूँ यहाँ पे तुम यहाँ पे आके गैस छोड़ रहे हो उधर जाके छोड़ो ना जा रहा हूँ जगह ही नहीं मिला तुमको गैस हो गया भाई क्या करेगा क्या हुआ भाई क्यों हंस रहे कुछ नहीं हाँ कुछ नहीं हुआ हंस रहे क्यों कुछ नहीं हुआ देख गिला बिल्ला हुआ क्या नहीं वाला नहीं हुआ नहीं हुआ स्मेल आ रहा नहीं आ रहा है स्मेल नहीं आ रहा है नहीं कुछ नहीं यार वीडियो बना रहा था